Xiaomi के HyperOS की लेटेस्ट सिस्टम ऐप अपडेट्स आ चुकी है सामने, वो भी गाइज Android 15 में से एक्सट्रैक्ट की गई है। जी हाँ गाइज, यहाँ पे बहुत सारी एपीकेस थी जिसमें से जो एपीके सेफ है उनकी टेस्टिंग कंप्लीट करने के बाद गाइज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। जहाँ पे जो सबसे पहली एपीके है जो कि मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो है गाइज सिक्योरिटी की, जिसकी टेस्टिंग मैंने की है और ये MIUI 14 में भी वर्क है सारी ऐप्स जो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो सेटिंग सेक्शन में चेंजेस क्या आए हैं, आजकल आप सभी को पता है गाइस कि हमारे फ़ोन कितने ज़्यादा गर्म हो जाते हैं, तो उसी को फिक्स करने के लिए, आपकी बैटरी को बचाने के लिए सिक्योरिटी की एक नई अपडेट आई है गाइस, जिसमें आप लोगों को बैटरी सेक्शन में चेंजेस देखने को मिले हैं। बैटरी सेक्शन में जैसे क्लिक करते हैं, अब आपको यहाँ पे 5 ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं, जहाँ पे आपको करंट मोड में आप लोगों को बैलेंस मोड देखने को मिल जाता है। बैटरी का जो हेल्थ चेकअप है गाइस वो आपको पहले की तरह देखने को मिलता है। चार्जिंग ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। वाइड चार्जिंग स्लीपिंग मोड, जहाँ पे आपको लाइट मोड देखने को मिल जाता है और स्टैंडर्ड मोड देखने को मिल जाता है। तो लाइट मोड में मैं आपको रेकमेंड करूंगा। बैटरी प्रोटेक्शन में भी गाइज आपको सेम ऑप्शन मिल जाते हैं, रेगुलर और ऑप्टिमाइज में गाइज एक और ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है नाइटली का, जहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ। बैटरी प्रोटेक्शन में आपने जाना है, यहाँ पे आपको ऑप्टिमाइज पे क्लिक करना है एंड देन गाइज आपको नाइट टाइम चार्जिंग प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा, क्योंकि रात को आप लोग लगा के चले जाते हो तो कई बार आपकी बैटरी पे इफेक्ट पड़ जाता है, उसके लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो। एडिशनल फीचर्स में गाइज वही 5G बैटरी सेवर, उसी के साथ नाइट मोड आपको देखने को मिल जाता है। क्लियर चेस करने का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि अब आप लोग 10 मिनट पे सिलेक्ट कर सकते हो। तो बैटरी में यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो कि 5 ऑप्शंस है। मैं आपको इसका जो अपडेट है उसको अनइंस्टॉल करके दिखा देता हूँ एक बार। तो यहाँ पे जो अपडेट है वो अनइंस्टॉल हो चुका है। उसके बाद गाइज हम लोग जाते हैं फिर से एपीके में। उसके बाद गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि आपको बैटरी वाला सेक्शन देखने को मिल जाता है। तो हम लोग सिंपली बैटरी वाले सेक्शन पे टैप करते हैं और यहाँ पे आपको सिर्फ 4 मोड्स देखने को मिलते हैं, जिसमें से थर्ड वाला ओपन भी नहीं होता जल्दी, उसके लिए आप लोगों को चार्जिंग क्लिक करनी पड़ती है। बट जैसे आप लोग यहाँ पे सिक्योरिटी की लेटेस्ट एपीके इंस्टॉल करते हो, उसके बाद आपको 5 ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अच्छे हैं और आपकी जो बैटरी की हेल्थ लाइफ है ना गाइस, उसको भी काफ़ी हद तक इंक्रीज कर देते हैं। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी और ये चीज़ हमारे डिवाइसेस और बैटरी हेल्थ के लिए भी गाइस काफ़ी अच्छी है। सेकंड ऐप की बात की जाए गाइस, वो है हाइपर कनेक्टिविटी। ये टेक्निकली गाइस नया फीचर है। Xiaomi ने अपने HyperOS के लॉन्च इवेंट में इसको एक्सप्लेन भी किया था कि किस तरह से वर्क करता है, जिसमें आप लोग मल्टीपल डिवाइसेस को कनेक्ट कर सकते हो, स्क्रीन शेयर कर सकते हो, उसमें आपको कस्टमाइजेशन देखने को मिलती है। जैसे आप लोग इस एपीके को इंस्टॉल कर लेते हो, आपको इंटर कनेक्टिविटी का एक नया ऑप्शन देखने को मिल जाता है आपके सेटिंग सेक्शन में, जहाँ पे ये सारे मोड्स देखने को मिल जाते हैं। होम स्क्रीन प्लस, टेक्निकली पहले MIUI प्लस था, उसी के साथ यहाँ पे MI स्मार्ट हब में भी गाइज आपको इसका एक्सेस देखने को मिल जाता है। कोई भी ब्लूटूथ डिवाइस है गाइज, अगर आप लोग कनेक्ट करते हो, यहाँ पे आप लोग उसे सिंपली कंट्रोल कर पाओगे, आप अपने फ़ोन के साथ डाटा शेयर कर पाओगे। ऐसी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। उसी के साथ आपको इसकी जो MIUI प्लस वाली एपीके है, जिसको आप लोग बोल सकते हो इंटरकनेक्टिविटी सर्विसेज, जो कि आपके Xiaomi डिवाइस के लिए, इन दोनों एपीके इसको एक साथ इंस्टॉल करना पड़ेगा, जिसके बाद आपको ये फीचर्स देखने को मिलेंगे और वर्किंग कंडीशंस में देखने को मिलेंगे। बाकी ये कैसे काम करता है इसके ऊपर मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ एक एग्जांपल के साथ। बाकी आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो, आपके डिवाइस का नाम देखने को मिलेगा और जो भी डिवाइसेस होंगे कनेक्टेड वो भी यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। उसी के साथ गाइज आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको नोटिफिकेशन का अपडेट। अब काफ़ी सारे यूजर्स के फ़ोन में दिक्कत आ रही है नोटिफिकेशन शेड में। यहाँ पे आप लोगों को क्लॉक में हल्का सा शेक देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी हद तक इशू क्रिएट करता है। काफ़ी सारे फोन्स में लैग होता है, तो उसको फिक्स करने के लिए यहाँ पे नोटिफिकेशन का एक नया अपडेट देखने को मिला है, जिसको इंस्टॉल करने के बाद गाइस क्या होगा कि आपको जो एनिमेशन है वो पहले से ज़्यादा फास्ट हो जाएगा, जिसको आप लोगों को मैं यहाँ पे कंट्रोल करके भी दिखा देता हूँ कि कलर चेंज भी होता है, जैसे कि आप लोग यहाँ देख सकते हो शिफ्ट भी हो रहा है। तो उसकी वजह से जो लैग आते थे गाइस, उसको इन्होंने काफ़ी हद तक फिक्स कर दिया और काफ़ी स्टेबल लग रहा है। तो मैं आप लोगों को डेफिनेटली रेकमेंड करने वाला हूँ कि इस एपीके को तो इंस्टॉल ज़रूर करना अगर आपके नोटिफिकेशन में इशू आता है। उसके बाद गाइज जो नेक्स्ट एपीके है वो है एयरफोन्स की। ये गाइज लास्ट जब मैंने सिस्टम ऐप अपडेट्स के बारे में बताया था तब भी एपीके आई थी, तो उसका एक अपडेटेड वर्जन आ चुका है। अगर आपके फ़ोन में एयरफोन्स में दिक्कत आती है, एयरफोन यूज़ करने में दिक्कत आती है, साउंड की प्रॉब्लम आती है, देन आप लोग इसे इंस्टॉल कर सकते हो। उसके बाद आपने जाना है साउंड एंड वाइब्रेशंस में, साउंड इफेक्ट्स में जाके आप लोग डोल्बी एटम्स और Xiaomi क्लाउड में एक बार शिफ्ट करके देखो, आपके फ़ोन में जो ऑडियो का इशू आता है यूट्यूब पे, फेसबुक पे, हर जगह पे, वो काफ़ी हद तक फिक्स हो जाएगा। उसी के साथ जो नेक्स्ट एपीके गाइज आपको देखने को मिलती है, जो कि मुझे सबसे प्रीमियम लगी है, वो है गाइज HyperOS का नया सिस्टम लॉन्चर। अब इसका गाइज नया अपडेट आ चुका है। वैसे ऐसा कोई बड़ा फीचर, मेजर फीचर नहीं आए हैं, बट मैं क्लियर कर दूं गाइज, जिनको फर्स्ट टाइम HyperOS मिला ना, उनको तो ये जरूर करना चाहिए, क्योंकि उसके बाद आपके फ़ोन में मेजर चेंजेस देखने को मिलेंगे।
जैसे कि गाइज मैं आपको बता दूं कि विजेट्स प्रॉपर्ली वर्क करेगी। बहुत सारे फोन्स में ऐसा क्या है कि हाइपरओएस अपडेट का आने के बाद भी जो विजेट्स है वो शो ही नहीं करती, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये इंस्टॉल कर लो, आपको विजेट शो करने लग जाएगी। उसके बाद सेटिंग सेक्शन में जाते हैं, मोर में जाते हैं, तो यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाते हैं यहाँ पे, जो कि पहले से ही ऑलरेडी अवेलेबल है, जिसमें आपको लाइट मोड देखने को मिलता है, जो कि आप लोगों को मैं बता दूं कि ऐसा कोई बेसिक चेंजेस इसमें देखने को नहीं मिले हैं। उसी के साथ यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आपको ग्रुप आइकन बाय कलर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसमें लास्ट टाइम बग्स थे उनको फिक्स कर दिया गया है। ये कैसे वर्क करता है मैं आपको आगे बताऊंगा। उसी के साथ नीचे चेकआउट करते हैं गाइस और क्या क्या चेंजेस है। तो यहाँ पे आपको स्वाइप डाउन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि आप लोग सिंपली इनेबल कर सकते हो, जिनके फोन में वर्क नहीं करता सिंपली ट्राई कर सकते हो। उसी के साथ गाइस यहाँ पे अरेंज रिसेंट आइटम्स में आपको ब्लर प्रीव्यू का जो यूआई है उसमें हल्के से चेंजेस देखने को मिल जाते हैं कुछ इस तरह से, जहाँ पे आप लोग सिंपली इसको इनेबल कर सकते हो। यहाँ पे आपको प्रीव्यू किस तरह का होगा इसका एग्जांपल भी दिया गया है। तो ये काफी हद तक पुराना फीचर है, बट यूआई में हल्के से चेंजेस देखने को मिले हैं। तो यहाँ पे गाइस मैं आपको क्लियर कर दूं कि सिस्टम लॉन्चर में जिसको दिक्कत आती है लैग की, हैंग की, आप लोग सिंपली से अपडेट कर सकते हो, जिसके बाद आप लोग बाय कलर भी अपनी जो ऐप्स हैं गाइस उनको सेट कर सकते हो। वैसे काफी पुराना फीचर है, बट लास्ट टाइम इसमें बग्स थे जिनको फिक्स करके इसको फिर से रिलीज किया गया है। तो ये जो सारी एपीकेज है गाइस वो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, बट उससे पहले गाइस अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो यार, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, ताकि फ्यूचर में भी आपको ऐसी कमाल की इन्फॉर्मेशन मिल जाए। उसी के साथ ये 5 एपीके, टेक्निकली 6 एपीकेज हैं, बट 2 एपीके सिर्फ एक ही फीचर के लिए, तो इसलिए मैं आपके साथ 5 एपीके हमारे टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल कैसे फाइंड करना है, टेलीग्राम पे जाना है, टेक्स्ट टॉकर सर्च करना है, आपको मिल जाएगा। लिंक वैसे दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, तो आप लोग सिंपली ट्राई करो और नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ कि कौन कौन से फोन्स में ये वर्क कर रहा है और इसमें से आपकी सबसे फेवरेट एपीके कौन सी है।